आज हम गैस का एक नया प्रॉब्लम लेकर आए हैं जो कि अक्सर घर में होता है। क्या होता है, गैस जलाने से डिम करने के बाद ये बंद हो जाता है। मान लीजिए आप डिम करके गए हैं, ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो आइए दिखाते हैं। इससे ऑन किए, ये फुल फ्लेम में जल रहा है और इसे जब भी डिम करेंगे तो ये बंद हो गया। ये एक तो होता है, ये अनयूजुअल एक तो साउंड आता है जो गैस बर्नर की वजह से होता है। तो चलिए आज हम इसे फिक्स करके दिखाते हैं। तो ये लॉकडाउन के सिचुएशन में अगर ऐसा होता है तो आपको क्या करना होगा, इसे दुकान में ले जाना होगा। आज एकदम बिना स्किप किए हुए हमारा वीडियो देखिए और टोटल जान जाइएगा ये कैसे घर में आप खुद भी फिक्स कर सकते हैं, खुद भी ठीक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं। लेके आ गए हैं, इसे करना है साफ़ा। और ये गैस देखिए नॉर्मली गैस जैसा नहीं है, इसका मैकेनिज्म थोड़ा अलग है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे फिक्स किया जाए। इसे साफ़ा करने के लिए मुझे लगेगा थोड़ा सा मिट्टी का तेल। कॉक का नज़ल जो है, नज़ल को ठीक करने के लिए सुई लगेगा, बस इसी से हो जाएगा। पूरा जाम है, इसे हाथ से खोल देते हैं। इसे भी खोल देते हैं। देखिए क्या हालत है, हो गया है ये पूरा कॉक जो पूरा जाम हो गया है। खोलना है इसे। ये कॉक को खोल लेना होगा क्योंकि मेन खराबी इसी कॉक में है। गैस फ्लो पूरा नहीं हो रहा है, जिसके कारण गैस एकदम कम आते आते रुक जा रहा है। इसीलिए सिम करने से ये बंद हो जा रहा है। कितना अलग है ये पाइप जो है, ये पाइप यहाँ एकदम डायरेक्ट फिक्स किया हुआ है थ्रेड सील से। तो हम लोग एक काम करते हैं, मेन जिस चूल्हे में प्रॉब्लम है उसी को खोलने की प्रयास करते हैं। देखते हैं क्या किया जाएगा। ये कॉक को निकल पाना मुश्किल होगा। देखिए इसका हालत देखिए क्या हो गया है। चलिए इसे ही साफ करते हैं। ये जो दो छेदा दिख रहा है, ये छेदा है फ्लेम के लिए, बड़ा वाला फ्लेम के लिए, और ये डिम वाला फ्लेम के लिए। यही पोर्शन जो है ये जाम हो गया है। तो इसे साफ़ा करने से ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इसे कैसे साफ़ा किया जाएगा, इसे साफ़ा करने के लिए लगेगा जितना बारीक हो सके उतना बारीक एक तो सुई लगेगा।
इसके अंदर की पोर्शन को थोड़ा केरोसिन में एक तो बाड जो होता है, नॉर्मल बाड, अंदर घुसा के सफ़ा कर दीजिएगा। अभी क्या करना है, इसके अंदर का पोर्शन को थोड़ा सा क्लीन कीजिए, ये बाड से ही हो जाएगा। ये पोर्शन जो है ये कॉक के इधर लगा रहता है, इसी जगह से गैस मेनली फ्लो होता है। इसी को भी थोड़ा साफा कर लेते हैं सुई से। ये क्लीन है। चलिए हो गया है इस पोर्शन का। छोटा वाला चूल्हे में जो अनयूजुअल एक तो साउंड आ रहा था, वो किस कारण आता है, वो इस जगह में बर्नर ठीक ठाक पैरेलली बैठता नहीं है, इसी कारण वो प्रॉब्लम आता है, अनयूजुअल साउंड होता है और बंद हो जाता है। तो इसे क्या करना होगा, प्लेन ऐसे घिस दीजिएगा। ये ऊपर के हिस्से में खाने का चीज़ ये गिर के ये थोड़ा ये इसका और कोई खराबी नहीं है। थोड़ा सा साफ कर दीजिए, ठोक दीजिए अंदर की तरफ अगर कुछ गया है तो। इसी पाइप में भी कर दीजिए बड़ा वाला, क्योंकि गैस इसी जगह से फ्लो होता है और दूध वगैरह खाने की चीज़ गिर के इस नाली में आ जाने की वजह से मेनली ब्लॉक होता है। चलिए दोस्तों, मेन काम जो है वो हो गया है। इसे इस साइड में लाना होगा, क्योंकि ये जो स्क्रू है ये अंदर जाएगा, यही टाइट होगा। जो वो लग गया है, इसे लगाने की बारी है। ये ब्रास का है, इसे ज़्यादा टाइट मत कीजिएगा, थोड़ा सा टाइट कीजिएगा, हैंड टाइट कीजिएगा, ताकि ज़्यादा जोर बिना जोर लगाए। अब इसे लगा देते हैं। अब इसे कर देते हैं फिक्स। ये छोटे वाली बर्नर में भी अगर गैस के फ्लो रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आएगा तो इसी तरह इसी प्रोसीडियर को फॉलो करके स्टेप बाय स्टेप आप लोग कॉक को क्लीन कर सकते हैं। कॉक को क्लीन करने से ही मेनली जो भी मेजर प्रॉब्लम होता है गैस बर्नर का वो ठीक हो जाता है। चलिए हो गया है ये गैस रेडी। आगे देखते हैं। चलिए गैस हो गया है रेडी। अब किचन में जला के देख लेते हैं प्रॉब्लम ठीक हुआ है कि नहीं। चलिए इसे लगा के देखते हैं कंप्लीट हुआ है या नहीं।
देखिए फुल फ्लेम से जल रहा है। अभी इसे हम थोड़ा डीम करेंगे। फुल डीम हो गया है, देख सकते हैं। अभी भी फ्लेम जल रहा है। ये बड़ा वाला गैस का प्रॉब्लम तो ठीक हो गया है। ये फुल फ्लेम है, ये डीम है और ये बंद है। अभी देखते हैं दूसरा वाला। देखिए इसका भी कोई अनयूजुअल साउंड नहीं है और फुल फ्लेम से जल रहा है और ये डीम में भी जल रहा है। गैस ठीक ठाक जल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये भी डीम में जल रहा है, ये भी डीम में जल रहा है, इसमें कोई अनयूजुअल साउंड नहीं है। तो गैस का ये प्रॉब्लम तो फिक्स हो गया है। अगर हम लोगों का चैनल आप लोगों को ठीक लगे, अच्छी लगे तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और पास में बेल आइकन को दबा दीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, जिसमें हर रोज़ आप लोगों को मिलता रहेगा किसी न किसी प्रॉब्लम का हल, घरेलू हल। थैंक यू।